पोएट्री सर्किट, पुणे पोएट्री सर्किट में शायद ही कोई हो जो कमलेश बिस्वास इस नाम से ना वाकिफ हो। उम्र हम दोनों में से किसकी बड़ी है इसका अंदाज़ा लगाना तो मुश्किल है, मैं बताऊंगा भी नहीं, पर मैं हमेशा से उसे अपना बड़ा भाई मानता हूँ। मैं आज जो कुछ भी थोड़ा बहुत लिख पाया हूँ, सीख पाया हूँ, वो कमलेश की बदौलत है। एक विक्रम वैरागी के इस शेर के साथ के समझ नहीं आ रही है उसको ये बेकरारी ये तंग दुनिया, समझ नहीं आ रही है उसको ये बेकरारी ये तंग दुनिया, कि एक मसीहा गलत जगह पर फंसा हुआ है खुदा से कहना। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए चंद्रपुर महाराष्ट्र से आए हुए हम सबके चहीते शायर कमलेश बिस्वास। बहुत शुक्रिया वीरू, मोहब्बत के लिए भी, और जो कुछ भी लफ्ज़ इसने इस्तेमाल करे मेरे लिए, तो मुझे ऐसा लगता है हमेशा से कि जितना मैं डिज़र्व करता हूँ उससे मुझे कहीं ज़्यादा मिलता गया है इस सर्किट से, इस शहर से। हालांकि वीरू तो मुंबई से, बट फिर भी इस शहर का एक बहुत बहुत प्यार रहा है मेरे ऊपर। देखिए दादा, इजाज़त शुरू करता हूँ। शेर देखिए कि खुदकुशी का एक सबब बेकार ठहरा, खुदकुशी का एक सबब बेकार ठहरा, बुनने लगा वो फिर से एक उलझी कहानी। खुदकुशी का एक सबब बेकार ठहरा, बुनने लगा वो फिर से एक उलझी कहानी। शेर देखे कि एक कहानी में खड़ा किरदार हूं मैं, क्या अच्छा शेर। एक कहानी में खड़ा किरदार हूं मैं, या यूं कह ले कि एक कहानी में बड़ा किरदार हूं मैं, पर नहीं है ये मेरी अपनी कहानी। एक कहानी में खड़ा किरदार हूं मैं, पर नहीं है ये मेरी अपनी कहानी। दो चार शेर और देखे कि उसके आंखों में डर देख, उसके आंखों में डर देख, जाने वाले मुड़कर देख। उसके आंखों में डर देख, जाने वाले मुड़कर देख। और शेर देखे कि 4 कदम की दूरी है, 4 कदम की दूरी है, 4 कदम तो चलकर देख। 4 कदम की दूरी है, 4 कदम तो चलकर देख। शुक्रिया। 2 शेर और देखे कि आपसे ही इश्क करना था हमें, आपसे ही इश्क करना था हमें, आपसे ही इश्क हो पाया नहीं। आपसे ही इश्क करना था हमें, आपसे ही इश्क हो पाया नहीं। शेर देखे कि आंख तुमने बंद कर ली और मैं, आंख तुमने बंद कर ली और मैं देखता ही रह गया, चूमा नहीं। आंख तुमने बंद कर ली और मैं देखता ही रह गया, चूमा नहीं। एक तन्हा शेर देखे कि एक शजर को देखते ही देखते मैं रो दिया, एक शजर को देखते ही देखते मैं रो दिया। एक परिंदा देर तक तकता मगर रोता नहीं। एक शजर को देखते ही देखते मैं रो दिया, एक परिंदा देर तक तकता मगर रोता नहीं। क्या बात, कमाल का शेर। बहुत शुक्रिया। 2 4 शेर और देखिए कि पैरहन खुशबू का हो, पैरहन खुशबू का हो, जिस्म हो खुद रूह का। पैरहन खुशबू का हो, जिस्म हो खुद रूह का। मर के जाऊंगा मैं जन्नत ये दुआ मुमकिन नहीं। पैरहन खुशबू का हो, जिस्म हो खुद रूह का। मर के जाऊंगा मैं जन्नत ये दुआ मुमकिन नहीं। और पास आओ मैं तुम्हें दीदार की तालीम दूं। शेर देखे कि पास आओ मैं तुम्हें दीदार की तालीम दूं, यूं ही नजरें भर मिलाने से वफा मुमकिन नहीं। यूं ही नजरें भर मिलाने से वफा मुमकिन नहीं। बहुत शुक्रिया। और एक शेर इसमें है कि अगर कैद ही करना है मुझको तो सलीके से करो। अगर कैद ही करना है मुझको तो सलीके से करो। हर पहर कानों में आए एक सदा मुमकिन नहीं। हर पहर कानों में आए एक सदा मुमकिन नहीं। 2 4 शेर और देखे कि गमज़दा रहना था दिल को, गमज़दा रहना था दिल को, गमज़दा रहने दिया। गमज़दा रहना था दिल को, गमज़दा रहने दिया। पौधों को देना था पानी,
आज का रहने दिया। गमज़दा रहना था दिल को, गमज़दा रहने दिया। पौधों को देना था पानी, आज का रहने दिया। और आज पहली बार हवाओं में तेरी यादें नहीं थी। आज पहली बार हवाओं में तेरी यादें नहीं थी। आज दिन भर मैं दरीचों को खुला रहने दिया। आज दिन भर मैं दरीचे के माने खिड़की। आज पहली बार हवाओं में तेरी यादें नहीं थी। आज दिन भर मैं दरीचों को खुला रहने दिया। और दो शेर और देखे कि तीरगी में से निकलकर रोशनी में आ गया। तीरगी में से निकलकर रोशनी में आ गया। गम का एक छोटा सा हिस्सा शायरी में आ गया। तीरगी में से निकलकर रोशनी में आ गया। गम का एक छोटा सा हिस्सा शायरी में आ गया। और मैंने ये सोचा था कि तुझको बना लूं जिंदगी। मैंने ये सोचा था कि तुझको बना लूं जिंदगी, पर तेरा एक जिक्र ही बस डायरी में आ गया। मैंने ये सोचा था कि तुझको बना लूं जिंदगी, पर तेरा एक जिक्र ही बस डायरी में आ गया। एक गजल देखे कि एक कतरा गाल पर ठहरा रहा। एक कतरा गाल पर ठहरा रहा और उदासी में खलल पड़ता रहा। एक कतरा गाल पर ठहरा रहा और उदासी में खलल पड़ता रहा। शेर देखे कि खुद ही अपने घोंसले बर्बाद कर, खुद ही अपने घोंसले बर्बाद कर एक परिंदा उम्र भर रोता रहा। खुद ही अपने घोंसले बर्बाद कर एक परिंदा उम्र भर रोता रहा। और शेर देखे कि एक लड़की एक दिन गम में रही। एक लड़की एक दिन गम में रही और लड़का उम्र भर रोता रहा। एक लड़की एक दिन गम में रही और लड़का उम्र भर रोता रहा। और शेर देखे कि याद आई खामखा कल रात वो, याद आई खामखा कल रात वो, आज फिर मैं देर तक सोता रहा। याद आई खामखा कल रात वो, आज फिर मैं देर तक सोता रहा। बहुत शुक्रिया। एक दो तीन शेर और देखे, फिर एक नज्म पढ़ूंगा, उसके बाद इजाजत। कि अब मैं तन्हा जी नहीं सकता, अब मैं तन्हा जी नहीं सकता, सोचो तो भी डर लगता है। अब मैं तन्हा जी नहीं सकता, सोचो तो भी डर लगता है। और बंदा परवर के माने खुदा या जो भी हो परवर दिखा। देखिए कि चाक पे रख के भूल गया है, वो बंदा परवर लगता है। चाक पे रख के भूल गया है, वो बंदा परवर लगता है। और ये शेर देखे कि एक कदम पर खत्म कहानी, एक कदम पर खत्म कहानी, एक कदम पर डर लगता है। एक कदम पर खत्म कहानी, एक कदम पर डर लगता है। एक दो तीन शेर और देखे कि जिंदगी का क्या बनेगा, जिंदगी का क्या बनेगा, गम का एक नगमा बनेगा। जिंदगी का क्या बनेगा, गम का एक नगमा बनेगा। और एक उदासी रो पड़ेगी, एक उदासी रो पड़ेगी, एक गम ताजा बनेगा। एक उदासी रो पड़ेगी, एक गम ताजा बनेगा। शेर देखे कि चांद कल को जल गया तो, चांद कल को जल गया तो खाक का मलबा बनेगा। और ये आकाश दादा ने इसका एक और ये तशरीह करके दिया है, इनने एक और मतलब निकाल के दिया है। आकाश सावंत बैठे, बड़े अच्छे शायर मराठी में लिखते हैं। इनने इसका एक नया मतलब बताया, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि चांद कल को जल गया तो खाक का मलबा बनेगा। मतलब खाक का इस्तेमाल, खाक का इस्तेमाल। एक है कि खाक का मलबा बनेगा, दूसरा खाक का मलबा बनेगा। खैर मैं आपको ये सुनाता हूँ, एक नज्म सुनाता हूँ, उसके बाद ज़हमत तमाम। बेदार लम्हा सरे दीवारों से कह रहा है, बेदार लम्हा सरे दीवारों से कह रहा है,
सुनो दीवारों, सुनो दीवारों, अगरचे ये वक्त एक लंबे अरसे से चल रहा है, अगरचे ये वक्त एक लंबे अरसे से चल रहा है, और इस सफर में किसी को गम तो किसी को खुशियां दिला रहा है, और इस सफर में किसी को गम तो किसी को खुशियां दिला रहा है, तो इसका दामन सियाह रंग से रंगीन क्यों है? तो इसका दामन सियाह रंग से रंगीन क्यों है? क्यों इसके बाजू टूटी हुई एक शाख के जैसे खामोश पड़े हैं? कोई बताए ये वक्त का जो, कोई बताए ये वक्त का जो अभी का वक्त है, ये वक्त का जो अभी का वक्त है, क्या ये अजल से यही रहा है? क्या ये अजल से यही रहा है? अगर रहा है और सब सही है तो मेरे वजूद के मानी क्या है? अगर रहा है और सब सही है तो मेरे वजूद के मानी क्या है? क्यों मेरे दर पे कटी हुई एक पर को लेकर एक तितली पड़ी हुई है? क्यों मेरे दर पे कटी हुई एक पर को लेकर एक तितली पड़ी हुई है? क्यों इस जहां के पुराने जख्मे हरे ही रंग से रंगे हुए हैं? क्यों उन चरागों से जल करके पुराने खत के पुराने लम्हे मरे पड़े हैं? अगर ये सच है तो कैसा सच है? अगर ये सच है तो कैसा सच है? अगर सही है तो क्या सही है? मेरे ही दर पे मेरी ही दस्तक से मैं ही इतना डरा हुआ, मेरे ही दर पे मेरी ही दस्तक से मैं ही इतना डरा हुआ हूँ। मुझे अकेले मेरे ही दर पे मेरी ही दस्तक से मैं ही इतना डरा हुआ हूँ। मुझे अकेले हसीन लम्हे की इंतजारी नसीब क्यों है? मुझे तीरगी नसीब क्यों है? मुझे उदासी नसीब क्यों है? आरिज़ों पे जो तेरे सूखे आंसू टहल रहे हैं, आरिज़ों पे जो तेरे सूखे आंसू टहल रहे हैं, ये कैसे आंसू के जिनमें कोई नमी नहीं है? ये कैसे आंसू के जिनमें कोई नमी नहीं है? आरिज़ों पे जो तेरे सूखे आंसू टहल रहे हैं, ये कैसे आंसू के जिनमें कोई नमी नहीं है? बेदार लम्हा जो एक अरसा थमा हुआ है, बेदार लम्हा जो एक अरसा थमा हुआ है, उसे बताओ कि तुमको जिससे दिलकशी थी वो अब किसी के बदन के खुशबू में पल रहा है। उसे बताओ कि तुमको जिससे दिलकशी थी वो अब किसी के बदन के खुशबू में पल रहा है। उसे न छेड़ो, वो अब हंसी सा बन गया है। वो अपने माजी को याद करके पुराने लम्हे जीता नहीं है, वो अपने माजी को याद करके पुराने लम्हे जीता नहीं है। बेदार लम्हा अभी जरा सा खामोश होकर टहल रहा है, बेदार लम्हा अभी जरा सा खामोश होकर टहल रहा है। बेदार लम्हा अभी यहीं था, बेदार लम्हा अभी नहीं है। क्या बात है, क्या बात।